क्या लग रहा है इस बार आपने विधानसभा चुनाव होने वाले हैं? विधानसभा के अभी तो काफ़ी दिन पड़े वैसे। नहीं क्या लग रहा है भाई, पार्टी कौन सी सरकार बन सकती है, किसकी पार्टी नहीं? का कांग्रेस का माहौल बढ़ रहा है वैसे। कांग्रेस पार्टी का हाँ। वजह? वजह क्या है इनका, इसमें बीजेपी ने कोई तो कारोबार को काम अच्छा नहीं किया यार कोई 10 साल में कोई काम नहीं हुए नहीं यूँ तो कोई ला ले, बाकी अब कोई काम नहीं हो रहे हैं। तो लोग नाराज हैं कि खुश हैं? बस नाराज ही लग रहे हैं फिलहाल तो। नहीं, यहाँ जो एमएलए था पिछले, हाँ। वो भी सरकार में थे, फिर भी काम नहीं हुए। बस जो थोड़े बहुत तो चला ही है वो। हाँ, फिर बदलने के चक्कर में। हाँ बदले के चक्कर में चल रहे सारे। हैं? हाँ।